हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिसंबर का महीना आ चुके हैं और क्रिसमस भी आने वाला है, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे डेकोरेशन कर रहे हैं। जो कि कंप्लीट हो चुका है अभी फिलहाल। अभी आज हम लोग कैसे डेकोरेशन करेंगे उसी का मतलब वीडियो आप लोग को दिखाएगा, और क्रिसमस के दिन में और हम आप सबको ब्लॉग दिखाने वाला है। देख सकते हैं यहाँ पे सब लोग नाच रहे हैं, खुशी में भी कि सब लोग नाच रहे हैं, खुशी में नाच रहे हैं क्योंकि क्रिसमस आने वाला है। तो सबको होगा, तो देख सकते हैं गाइस यहाँ पे लोग फूल सजा के मस्त रखते हैं हम लोग। और अभी सिर्फ देखना बाकी है कि हम लोग दिसंबर को क्या होता है, तो उसके लिए हम लोग